हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। मैं दिनेश चंद्र और हम बात करने वाले हैं आज वैगनार के सीरीज़ के बारे में। अभी मैं गाड़ी को इसको ट्राई कर रहा हूं और हम बात करेंगे इस गाड़ी के बारे में। तो ये जो गाड़ी है देख सकते हैं, इसका एसी तो काम कम ही कर रहा है, लेकिन एक इसमें साउंड भी आ रहा है और उसे भी मैं एक बार चेक करूँगा। लेकिन इस गाड़ी का जो लाइट है, चेक इंजन लाइट है, ये बिलिंग भी कर रहा है। एक बार देखूँगा ये। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं गाड़ी का इंजन भी वाइब्रेशन कर रहा है बहुत ही बुरी तरीके से। और इसका जो इंजन माउंटिंग है, ये जो साउंड है इसकी वजह से आ रहा है, क्योंकि देख सकते हैं इंजन कितनी बुरी तरीके से वाइब्रेशन कर रहा है और गाड़ी मिसिंग भी कर रही है। मुझे लगता है गाड़ी ओवर हीटिंग भी कर रही है। तो पहले मैं ये देखिए बंद हो गया। लग रहा है कुछ ना कुछ लफड़ा है इसमें, इधर से ही शायद हो सकता है। तो दोस्तों ये वैगनार गाड़ी है और इसमें मिसिंग का भी प्रॉब्लम है। इंजन बहुत ही बुरी तरीके से वाइब्रेशन कर रहा है इसका। और दूसरी बात, इसका जो चेक इंजन लाइट है वो बिलिंग कर रहा है चलने पे। एक बार मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, क्योंकि अभी मैं गाड़ी चला रहा था तो चेक इंजन लाइट बिलिंग कर रहा था इसका। अभी हम गाड़ी को एक बार स्टार्ट करेंगे। अभी तो देख सकते हैं ना, इंजन लाइट अभी एक जगह पे स्थिर है। मैं चलाऊंगा इसे तब ये बिलिंग करेगा, लेकिन अभी तो ये बिलिंग नहीं कर रहा है। बट अभी थोड़ी देर पहले ये बिलिंग कर रहा था। तो एक जगह पे स्थिर है ये। गाड़ी बहुत ही बुरी तरीके से मिसिंग कर रही है। देखिए गाड़ी वैसे बहुत ज़्यादा दब रही है। देखिए बिलिंग करने लगा ना, तो ये बिलिंग नहीं करना चाहिए ऐसे। तो एक बार मैं ऐसे चेक करूँगा, इसका करंट वगैरह चेक करूँगा। ये कई बार बिलिंग करने का रीज़न ये भी होता है, हमारी जो कॉइल हैं, इग्निशन कॉइल ख़राब होने की वजह से भी चेक इंजन लाइट बिलिंग करता है। और एक नॉइज़ भी आ रही है आगे से। तो मैं इसे मैनुअल तरीके से चेक करने वाला हूँ गाड़ी को। तो एक बार मैं गाड़ी को लगा लेता हूँ साइड की तरफ। तो हेलो दोस्तों, देख सकते हैं गाड़ी कितनी बुरी तरीके से मिसिंग कर रही है। इसमें बहुत ही भयंकर, मतलब बहुत ही तगड़ा मिसिंग प्रॉब्लम है। देखिए, देख रहे हो ना। और एक साउंड भी आ रहा है। इस माउंटिंग का जो नट है वो लूज है। देखिए ये साउंड आ रहा है ना। अब मैं इसको दबाऊंगा माउंटिंग को, साउंड बंद हो जाएगा। ये जो 14 नंबर का नट है ये लूज है, जिसकी वजह से घट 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 आवाज़ कर रहा है। तो इसका पहले हम सबसे पहले इसका इंजन मिसिंग है वो देखेंगे।
क्योंकि हम जो हमारा मेन फोकस है इसका इंजन मिसिंग पर है। क्योंकि देख रहे हो ना कितनी बुरी तरीके से इंजन मिसिंग कर रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कोई एक सिलेंडर इसका काम नहीं कर रहा है। तो भी हम इसे चेक करने वाले हैं। तो उसे हमें निकालते हैं, इसका एयर फिल्टर निकालते हैं, इसका करंट वगैरह चेक करते हैं क्यों ये समस्या कर रहा है, क्यों ये इतना इंजन मिसिंग कर रहा है। देखिए तीसरा वाला निकालूंगा, देखिए सिलेंडर काम कर रहा है। पहले वाला निकालूंगा, बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। अब इसमें और यार धुआं उठ के तेरे का लीजिए का धोखा मैं पतो का प्रॉब्लम तो खतवा पहली बार प्रॉब्लम हमारी है। इंजन को दिक्कत नहीं मेरी में कार्बोडाइड को चेक कर एक हाथ में तो फाइनली मैं इसका इग्निशन कॉल चेक करूंगा पहले निकाल के। तो पहले इग्निशन कॉल है ना अभी अपने पास, देख रहे हो ना गाड़ी फर्स्ट सिलेंडर की वजह से दिक्कत आ रही है, मिसिंग कर रही है। देखिए कपलर बाहर है और गाड़ी के अंदर वही सिचुएशन है इंजन की। पहले नंबर का सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। हम इसका जो इग्निशन कॉल है ये खोल के चेक करेंगे, तब पता चलेगा। क्योंकि हो सकता है कि इसका जो इग्निशन कॉल है वो भी ख़राब हो, जिसकी वजह से इंजन इतना वाइब्रेशन कर रहा है। क्योंकि हम डायरेक्टली हेड नहीं कर सकते ना, पहले तो इसका एक एक करके अब हम ये इग्निशन कॉल खोलते हैं और चेक करते हैं। मैं आप सभी को एक बार कंफर्म भी कराना चाहता हूँ कि कोई डाउट ऑडियंस को नहीं रहना चाहिए, लोगों को नहीं रहना चाहिए। तो मैं इसका ना जो करंट है ना, ये कॉइल में करंट चेक करूँगा और बताऊँगा कि इसमें करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्योंकि अगर इसमें करंट नहीं आएगा तो हमारे ACM का पंगा है ना। अगर इसमें करंट, कपलर में भी करंट आ रहा है और इग्निशन भी कॉल हमारा ठीक है, तो ये सीधा जो है इसका हेड सिलेंडर है, इसमें प्रॉब्लम है। तो एक बार मैं आपको कंफर्म करा देता हूँ इसका। ये कर दिया है मैंने इसका चाबी ऑन कर दिया है मैंने इसका, यहाँ देख सकते हैं। अभी मैं इसका करंट चेक करूँगा। मैंने ये पार्किंग बल्ब लिया हुआ है जिसकी मदद से मैं इसमें चेक करूँगा करंट आ रहा है नहीं आ रहा है। इसका भी मैं चेक करूँगा आपको कंफर्म कराने के लिए। क्योंकि 2 सिलेंडर जो है हमारा दूसरा और तीसरा बहुत ही अच्छी तरीके से काम कर रहा है। तो मैं इस बल्ब को इस कपलर के अंदर यहाँ लगाऊंगा, देख सकते हैं। इसमें बरकरार हमारा इग्निशन ऑल पे मतलब कॉल पे करंट आ रहा है, देख सकते हैं। क्योंकि और देखिए ऐसा ही इसमें है। अब मैं गाड़ी को स्टार्ट करके आपको कंफर्म कराऊंगा क्या स्टार्टिंग पे भी ये करंट है या नहीं आ रहा है। देखिए गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ देख सकते हैं। तो भैया हम इसका स्पार्क प्लग खोल के चेक कर रहे हैं, क्योंकि कॉल के अंदर जो है करंट तो आ रहा है। एक बार मैं आपको चेक भी करवा दूंगा। कॉल के अंदर जो करंट है वो तो बराबर आ रहा है, लेकिन एक बार इसका स्पार्क प्लग भी हम चेक कर लेते हैं। कहीं स्पार्क प्लग तो शॉर्ट नहीं है, ये देख सकते हैं स्पार्क प्लग का भी कंडीशन कैसा है। और ये पहला सिलेंडर पे देख रहे हो ना, पहले सिलेंडर को देखिए। मैं आपको जूम तो इसमें तो नहीं दिखेगा, ये पहला सिलेंडर काम ही नहीं कर रहा है इसका बिल्कुल भी। देखिए कहते ये आला हुआ पड़ा है, उससे ऐसा लग रहा है जैसे कि गैस किट। देखिए यहाँ भी देख के दे पता मत, स्पार्क प्लग पे भी मुझे पानी लग रहा है इसके। एक बार मैं इसे चेक कर लेता हूँ। स्पार्क प्लग पे भी इसके पानी दिख रहा है, तो लग रहा है जैसे गैस किट उठ जाता है ना जैसे थोड़ा बहुत। तो एक बार मैं चेक करता हूँ इसका।
तो दोस्तों फाइनली हमने इस गाड़ी में चेक कर लिया है। इसका ये वाला इग्निशन कॉइल ठीक है। इसका जो पहला सिलेंडर है उसमें प्रॉब्लम है, पहले वाल का जो हेड के जो बाल है उसमें प्रॉब्लम है, और ये ऑयल भी कंज्यूम कर रही है, ये ऑयल भी चाट रही है गाड़ी। तो मैं कस्टमर से फाइनली बात कर लेता हूँ, क्योंकि इसका हेड का काम होगा और इसमें रिंग का काम होगा। अगर कस्टमर करवाता है तो ठीक है, नहीं तो हम उसको फाइनली जवाब दे देंगे ये काम होगा। तो फाइनली यही है कि इसका जो पहला सिलेंडर है वो काम नहीं कर रहा है बिल्कुल भी। तो एक बार मैं कस्टमर से बात कर लेता हूँ, क्या बताता है।